हाय गाइस, आई एम प्रांजल। आप देख रहे हैं मेरा और आपका अपना यूट्यूब चैनल जर्नी विद कश्यप। आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ एक ब्लूटूथ स्पीकर के बारे में। हालांकि मैं इसकी अनबॉक्सिंग तो नहीं करूंगा, मगर मैं इसका एक ऑनेस्ट रिव्यू जरूर दूंगा, क्योंकि मैं इसे पिछले 6 मंथ प्लस से यूज कर रहा हूँ। तो इसका रिव्यू अगर आपको देखना है तो इस वीडियो में बने रहें लास्ट तक। और अगर आपको एक बजट ब्लूटूथ स्पीकर चाहिए तो भी आप इस वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा, क्योंकि ये एक बजट ब्लूटूथ स्पीकर है और इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। मैं इसे काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। तो सबसे पहले मैं इसके बॉक्स की बात करता हूँ, बॉक्स के ओवरव्यू की बात करता हूँ। ये एक हार्ड टाइप के बॉक्स में आता है। आपको बोट की बैंडिंग दोनों साइड में देखने को मिल जाती है। और ये जो स्पीकर है ये बोट का 650 स्पीकर है। इसका मॉडल यही है, बोट स्टोन 650। आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टोन 650 का मार्किंग की गई है। बोट की बैंडिंग है और ये मेरे पास ब्लैक कलर में है। इसके 3 कलर आते हैं, ब्लैक, ब्लू और रेड। आप अपने अकॉर्डिंग कलर चूज कर सकते हैं। मैंने इसे ब्लैक परचेज किया था। बॉक्स पर काफी सारी हाईलाइट दी गई है। इस साइड आप देख सकते हैं। ये स्पीकर उतना ज्यादा हैवी तो नहीं कहूंगा, पोर्टेबल है, लाइट वेट, हल्का वेट है, बट लाइट वेट है, पोर्टेबल है। आप इजीली इसे कहीं भी लेकर के जा सकते हैं। अब मैं इसे अनबॉक्स करता हूँ। तो ये कुछ इस टाइप का लेड है। सबसे पहले हम इस लेड को हटाते हैं और साइड रखते हैं। ये हमारा मेन स्पीकर है बोट का। ये एक नीचे वाला सेक्शन है, इसको साइड करते हैं। स्पीकर हमारी इसी में रहती है। और सबसे नीचे में आपको इसके ऑक्स केबल देखने को मिल जाती है, आप देख सकते हैं। उसके बाद हमें एक यूएसबी टू माइक्रो यूएसबी, जी हाँ, यूएसबी टू माइक्रो यूएसबी देखने को मिलती है, एक वायर। फिर बोट की एक 1 ईयर की वारंटी कार्ड मिलती है। बोट में एक चीज़ अच्छा है कि अगर बाई चांस आपके स्पीकर में कुछ भी प्रॉब्लम होता है 1 ईयर तक, तो आपको इसकी रिप्लेसमेंट मिल जाती है, आपको न्यू स्पीकर मिल जाता है। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी पसंद आया है बोट के। मैंने अनदर प्रोडक्ट में वारंटी कार्ड को यूज़ किया और मुझे काफ़ी बेनिफिट भी हुआ है इससे। और बोट के साइड से कुछ कहानियों के पेपर जो कि मैं नहीं पढ़ूंगा। आप इस वीडियो को देखिए, आपको इसे पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। अब फिलहाल मैं सारे चीज़ों को करता हूँ साइड और आते हैं अपने मेन स्पीकर पर। इस जगह पर आपको बोर्ड की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। उसके बाद ठीक नीचे इसे माउंट करने का स्पेस दिया गया है। आपका जो ये लेफ्ट साइड वाला पार्ट है ये क्लियर है, इसमें कुछ नहीं फंक्शन देखने को नहीं मिलता। आपके राइट साइड में काफ़ी सारे फंक्शन है और राइट साइड का एरिया काफ़ी बिजी है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ मल्टी फंक्शनल बटन दिए गए हैं। मैं एक बार आपको दिखाता हूँ। तो सबसे पहले इस जगह पर जो टॉप पर है ये प्लस का है और ये माइनस का है, मतलब आप इसे साउंड बढ़ा सकते हैं, इससे घटा सकते हैं। इसकी जो फिजिकल ओवरव्यू है मैं भी उसकी बात कर रहा हूँ सिर्फ। यहाँ से आप साउंड बढ़ा सकते हैं, घटा। और इस जगह पर प्ले एंड पॉज का बटन है, कॉल भी आप इसी से रिसीव कर पाएंगे। और इस जगह पर आपको चार्जिंग स्लॉट देखने को मिल जाता है। इस जगह पर आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पर चार्जिंग स्लॉट देखने को मिलता है। मैं इसे अभी अगर ओपन करूँ तो आपको चार्जिंग स्लॉट कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है। इसमें जो आपको मिलती है, इस जगह पर आपको ऑक्स की केबल देखने को मिलती है और इस जगह पर आपको माइक्रो यूएसबी की चार्जिंग देखने को मिलती है। हाँ, ये एसडी कार्ड सपोर्टेड आता है। ठीक इन दोनों के ऊपर में आपको देख सकते हैं छोटा सा बार दिया हुआ जिसमें एसडी कार्ड सपोर्टेड है। आप इसमें एसडी कार्ड भी डायरेक्ट लगा सकते हैं। और ये IPX5 के सर्टिफिकेशन के साथ आता है। इस जगह पर आपको इसमें माइक देखने को मिलती है, माइक का लोगो बना हुआ है और उसके जस्ट नीचे में एक एलईडी लाइट है और उसके जस्ट बगल में आपको बैटरी का इंडिकेटर मिलता है। अगर ये फुल चार्ज होगी तो फिर व्हाइट ग्लो करेगा और जब ये चार्ज खत्म होने लगा तो रेड शो करता है। तो ये बात थी फुल इसके ओवरव्यू की। अब हम इसे ऑन कर लेते हैं। Power on. You've plugged into Nirvana. Your device is ready to pair.
देखिए अभी ये हमारा मतलब कि ऑन हो चुका है और इसकी वॉल्यूम पूरा Maximum volume. देख सकते हैं। मैं भी इसकी वॉल्यूम मैक्सिमम पर रखा हूँ। अब मैं इसके साउंड बजा करके आपको इसकी साउंड क्वालिटी से सुनाने वाला हूँ कि इससे साउंड किस टाइप का बजता है। मैं इसे अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट कर लेता हूँ। You are now connected to Vote Zone. देख सकते हैं इसकी कनेक्टिविटी काफ़ी फास्ट है और तुरंत ही केक कनेक्ट हो गया। और अब मैं साउंड प्ले करके आपको दिखाता हूँ। अभी मेरे फ़ोन से साउंड 50% है और इससे भी साउंड 50 to 60% है। तो मैं अभी अपने फ़ोन से साउंड फुल करता हूँ, उसके बाद मैं आपको इससे साउंड फुल करके दिखाऊंगा। तब आपको पता चलेगा कि बेस और इसका रिदम या आवाज़ साउंड किस क्वालिटी का है। तो अभी मैं इसका साउंड फुल कर रहा हूँ, देख सकते हैं। Storm is coming, so you better start running. We can't control, feeling our bones. I'm coming for the. देख सकते हैं अभी आप इसके साउंड और इसके रिदम को। अभी मैं अब स्पीकर से भी साउंड फुल करता हूँ, आप सुन लीजिए। Maximum volume. वॉल्यूम मैक्सिमम हो गया। नाउ अब हम प्ले करते हैं। इसमें काफी थंब फील हो रहा है। बास भी इसका इस स्पीकर के हिसाब से काफी अच्छा है। पता नहीं अभी आपको मेरी साउंड आ रही है क्योंकि मैं अभी काफी जोर से बोल रहा हूँ। साउंड काफी लाउड है, आप इसे एक रूम में इजीली यूज कर सकते हैं पार्टी के लिए। तो ये थी इसकी साउंड जो कि काफी लाउड है। आप अगर मूवी देख रहे हैं फैमिली के साथ या फिर फ्रेंड लोग के साथ बस एक रूम में मस्ती करना है तो ये परफेक्ट है एक बजट ब्लूटूथ स्पीकर में। अगर आपको पार्टी स्पीकर चाहिए तो ये उस जगह पर खरा नहीं उतर पाएगा। हाँ, अगर आपको एक सिर्फ रूम में बजाना है या फिर आप एक हॉस्टल लाइफ जी रहे हो या फिर कुछ भी, तो उस टाइप में आप इस ब्लूटूथ स्पीकर को यूज़ कर सकते हो। ये आपका काफ़ी ज़्यादा पोर्टेबल लाइट वेट है, आप इसे कहीं भी ले करके जा सकते हैं काफ़ी इजीली। काफ़ी हैंडी है, ग्रिप भी इसकी काफ़ी अच्छी बनती है। और इसमें जो देख रहे हैं ये डायमंड कट में आपको आता है। तो इसमें मैंने एक चीज़ देखा है कि ये रेगुलर आपका जब हाथ इस पर लगते रहता है तो ये घिस जाता है। जैसे आप इस जगह पर देख सकते होंगे कुछ कुछ जो डायमंड के एजेस हैं उस जगह से इसकी पेंट उतरनी शुरू हो गई है। तो इसकी एक ये ड्रॉबैक है या फिर कह सकते हैं कौन सा सारे चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स होते हैं। इसमें बैटरी है 1800 mAh और इसके अगर आप कंपनी क्लेम करती है ऐसा कि अगर आप इसे 50% साउंड पे बजाते हैं तो ये अप टू 7 आवर चलेगी। हाँ, 50% साउंड में ये 7 आवर चल सकती है, लेकिन अगर आप इसे 75 to 80% साउंड पे चलाते हैं तो ओनली मैक्सिमम आप 3.5 से 4.5 घंटा इनफ है। 3.5 से 4 घंटा इतना ही आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और 100% साउंड में 2 से 2.5 घंटा इनफ है। उसमें भी आपको इसमें इंडिकेशन आने लगेगा कि बैटरी लो हो गई। अब बात करते हैं इसके कनेक्टिविटी के बारे में। इसमें ब्लूटूथ 4.2 का कनेक्शन दिया गया है तो डिसेंट है। इसमें जो स्पीकर है वो 10 वॉट के स्पीकर है और अगर हम इसकी फ़ोन से कनेक्शन की बात करें तो वो अप टू 10 मीटर रेंज है। अगर आप इसे कहीं भी रख देते हैं तो अप टू 10 मीटर तक इसकी कनेक्शन कहीं नहीं जाना है। मैंने इसे पर्सनली यूज़ किया और मैंने इसकी कनेक्टिविटी को काफ़ी अच्छे से देखा है। इसे फुल चार्ज करने में 2 से 2.5 घंटे के 2 आवर तक का समय लगता है अप्रॉक्स। और अब मैं बात करता हूँ इसके प्राइस रेंज के बारे में। इसका जो प्राइस रेंज है वो मेनली आप ऐसा कह सकते हैं कि इसका प्राइस रेंज ऐसे तो नॉर्मल काफ़ी हाई रहता है 1899, मतलब कि अप्रॉक्सीमेट 1900 1800 इस तरह रहता है।
लेकिन जब फ्लिपकार्ट या फिर अमेजोन पर सेल चलती है तो ये ओनली 1500 तक इसका प्राइस काफ़ी डाउन हो जाता है। तो आप इसे अप्रॉक्सीमेट 1500 तक परचेज कर सकते हैं।